I live inside my own world of make-believe. I live inside my own. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the. तो आज आ गया हमारे पास हीरो का USB कीबोर्ड। तो आज हम इसे अनबॉक्स करने वाले हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जल्दी से वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अगर कीबोर्ड के बॉक्स के फ्रंट की बात करें तो हमें यहाँ पे हीरो USB कीबोर्ड देखने को मिल जाता है। यहाँ पे iWoomi इसकी कंपनी होगी। और बैक साइड की बात करें तो पीछे एक की स्क्रीन भी मिलेगी जो प्रोटेक्ट करेगी हमारे कीबोर्ड को। और यहाँ पे इसके फीचर्स लिखे हैं। इसमें ज़्यादा कोई ख़ास फीचर है नहीं, लेकिन एक इसमें हमें स्पेशल की देखने को मिलेगी रुपीस की, जो नॉर्मली सब में नहीं होती है। कीबोर्ड को बाहर निकाल लेते हैं। कुछ ऐसा दिखता है हमारा कीबोर्ड फ्रंट से। और अभी बॉक्स को रखते हैं साइड में। आगे से कीबोर्ड की बात करें तो काफ़ी सही दिख रहा है। की स्क्रीन के साथ अगर की स्क्रीन हटा के देखें तो कुछ ऐसा दिखेगा हमारा कीबोर्ड। काफ़ी मज़ेदार लग रहा है हमारा कीबोर्ड की स्क्रीन हटा के। लेकिन ये डस्ट प्रोटेक्शन के लिए दिया है तो हमें इसको रखना ही पड़ेगा। अगर कीबोर्ड के बैक साइड की बात करें तो हमें इसके पीछे कुछ ज़्यादा ख़ास नहीं, बस स्क्रू ही देखेंगे। यहाँ पे हमें आराम से लिखने के लिए स्टैंड भी देखने को मिलते हैं। कीबोर्ड के बटन में भी ज़्यादा ऐसी नॉइस आ नहीं रही है जैसे आती है। और वायर की बात करें तो लेंथ सही है वैसे तो काफ़ी, जैसे ही देख सकते हैं। कीबोर्ड के प्राइस की बात करें तो ये हमें 299 में मिलता है। मैं कीबोर्ड को लैपटॉप से कनेक्ट करके दिखा देता हूँ कितनी देर में कनेक्ट होता है, और बटन्स के साउंड के बारे में भी पता चल जाएगा। कीबोर्ड की लीड को लैपटॉप से कनेक्ट कर देते हैं। जैसे देख सकते हैं हम यहाँ पे लाइट जल गई है। टाइप करके मैं दिखा देता हूँ। अगर वीडियो पसंद आई तो जल्दी से लाइक कर देना, और चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी कर देना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।